अरे बाप रे, आज तो मुझे चिंटू के पापा छोड़ेंगे नहीं। मुझसे चिंटू की फेवरेट कैंडी कहीं गुम हो गई। चलो जल्दी से ढूंढती हूँ। अरे वो क्या है दोस्तों, ये तो वही फेवरेट चिंटू की कैंडी। चलो जल्दी से ले चलती हूँ। अरे ये खाली है, लगता है कोई इसके अंदर का कैंडी खाकर फेंक दिया। अब मैं क्या करूँ? अगर जल्दी से कुछ नहीं किया तो चिंटू मुझसे नाराज हो जाएगा। हाँ, एक उपाय है। पहले इधर जल्दी से एक गड्ढा करके इसमें ये खाली कैंडी को रखकर ये अपने दादाजी का दिया हो जादुई कोल्ड ड्रिंक डालकर इसको अच्छे से ढकने के बाद बचा हुआ कोल्ड ड्रिंक भी डाल देती। चलो अब मैं कल आती हूँ। जब आज देखते आज अपने प्यारी सी माँ के लिए कौन वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में रेड हार्ट भेजता है। अरे वो देखो दोस्तों, कितनी सारी कैंडी निकली है। चलो अब मैं इसे जल्दी से निकाल कर चिंटू के पास ले चलती हूँ। अरे माँ की कसम, इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ही जाना।